Hi everybody, my name is Rajshri Mitruka and I am here to present Simply Jaipur's new initiative, Simply Youth Britain. It's an initiative to promote the young and brilliant minds. And for today, we have Atri Garg, a 17-year-old with a lot to offer in all aspects of life. He's a brilliant student with 100% marks in both maths and science in his 10th board examination. Alongside academics, he is a sports person with keen interest in badminton, chess, cricket, and football. He is also a trained classical singer. The list doesn't end here. He is very well known for his work in writing prose and poems in both English and Hindi. His work has been published and acknowledged at large by all. We are glad to have him with us today. So let's start the conversation with Atri. Hi, Atri. Hi, hello. Good evening. Hi, Atri. Yeah. So can you start by telling me about yourself, like your age, where you're from, which school? Yes. Good evening. My name is Atri Garg and I'm a student of class 12. I study in Oxford Senior Secondary School, Vikaspuri, New Delhi. First of all, I would like to thank you for giving me a chance on this forum and interacting with you. Thank you so much for coming for this. Thank you so much for coming for this live. Yeah, so how is quarantine going for you? What do you do all day? Quarantine, actually, we all know that it's a tough time. ये मुश्किल time है हम सबके लिए. लेकिन जैसे मुश्किल time है उसमें से भी हम कुछ हम अच्छा ढूंढ सकते हैं ना. हम कुछ अच्छा ढूंढ सकते हैं उससे अच्छा उससे और हम उसको creative बना सकते हैं. So I've been writing, I've been singing songs, and I've been trying to utilize my talent. In a positive way. तो मतलब आप basically बहुत ज़्यादा productive हो रहे हो बाकी लोगों की तरह unproductive नहीं हो। I'm trying to be productive. तो आपने कुछ नया किया quarantine के अंदर? Yes. जब आप quarantine में थे क्या किया? हाँ जी quarantine था तो basically I've been writing a book. We have completed a novel. Me and my father. We have written a novel. What's it about? It's about a mythological character, जो भगवान विष्णु के दसवें अवतार हैं कल्कि. अच्छा. कल्कि पर हमने एक नॉवल लिखी है उनको सेंटर में रख के. And in fact, it's not only about कल्कि, but जैसे आजकल हम देख रहे हैं कि the entire world is facing a pandemic, a severe pandemic we all are facing. So उस pandemic को हमने एक अलग तरीके से देखा है. जो भी humans की आजकल activities चल रही हैं, anti nature, anti environment जो हमारी activities हैं, उन सब की हमें सजा मिल रही है. हमें उन सब की सजा मिल रही है. लगता है कि अपन को सजा मिल रही है इसलिए quarantine हो रहा है, इसीलिए कोरोना वायरस आया है. Sort of, I can say sort of. So, या आप कैसे बोल सकते हो इतने श्योरिटी के साथ में? No, it's not surety. Actually, it's a work of, it's a mixed work of mythology and fiction. It's a mixed अच्छा. work of fiction and mythology. So basically, हमें हम आज से 100 साल पहले भी हम स्पेनिश फ्लू देख चुके हैं, 1919 फ्लू, 1918 फ्लू. So और हम आज भी ऐसा देख रहे हैं. और अगर मेरा मानना है कि अगर ह्यूमन रेस अपनी हरकतों को नहीं सुधारती है तो और आगे और डेडली कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ सकते हैं. दैट्स ट्रू. वो तो संभालना पड़ेगा नहीं तो एनवायरनमेंट खराब हो जाएगा अपना. सो बेसिकली द बुक इज इट्स अ ब्लेंड ऑफ माइथोलॉजी, साइंस फिक्शन एंड इंटरनेशनल हिस्ट्री. रियली दैट्स वेरी नाइस. और ये बुक जा चुकी है पब्लिकेशन के अंडर है फ्रॉम प्रभात प्रकाशन. इट्स फ्रॉम प्रभात प्रकाशन. अगर सब कुछ ठीक रहा तो हमें उम्मीद है कि इस साल के एंड तक ये बुक आ जाएगी, पब्लिश होकर ये बुक आ जाएगी. नाम क्या है इस बुक का? नाम होना चाहिए मे बी कल्कि. कल्कि इस बुक का नाम होगा. अच्छा. एक्चुअली फाइनल नहीं है अभी तक एंड फॉर दैट आई एम वेरी ग्रेटफुल टू प्रभात प्रकाशन. मैं उनका बहुत आभारी हूँ. दैट्स वेरी नाइस.
ऑनेस्टली आई एम सो कंफ्यूज्ड, क्योंकि तुमने हर फील्ड में इतना ज्यादा अचीवमेंट्स किए हैं, मुझे नहीं पता कि मैं कौन सी फील्ड पे फोकस ज्यादा करूं. सो व्हाई डोंट यू स्टार्ट ऑफ बाय टेलिंग मी अबाउट योर पैशन अ लिटिल. माय पैशंस सी फर्स्ट ऑफ ऑल ऐसा बहुत ज़्यादा तो नहीं, बट माय मेन पैशंस दे लाई इन सिंगिंग एंड राइटिंग. दीज आर द टू मेन एक्टिविटीज विच आई लव टू डू. दे हैव फैसिनेटेड मी राइट फ्रॉम चाइल्डहुड, और मेरे को अभी भी गाना और लिखना बहुत पसंद है. इन्हीं को मैं अपने मेन पैशंस में मानता हूँ. So what was your inclination towards writing? Writing का कहाँ से आया? और singing का भी actually, दोनों का? हाँ, तो मैं जो इंक्लिनेशन टुवर्ड्स राइटिंग है, दैट आई वुड से कि मुझे विरासत में मिला है, आप कह सकते हैं. मेरे घर में शुरुआत से मेरे मेरे फादर और मेरे ग्रैंडफादर वो दोनों ही लिखते हैं. शुरुआत से मैं बचपन से जब उन्हें देखता था कि वो लिखते हैं, आसपास ऐसा ही माहौल था, तो मैं मुझे लगा कि शायद शायद मैं भी लिख सकता हूँ. मैंने कोशिश की, शुरुआत हुई पोइट्री से. पोइट्री से शुरुआत हुई, जो उसकी बंदी होती है राइमिंग ना, उसने मुझे हमेशा फैसिनेट किया. मैं उससे अट्रैक्टेड था, तो मैंने कोशिश की कि क्या मैं भी लिख सकता हूँ. मेरे फादर ने, मेरे ग्रैंडफादर ने मुझे हेल्प किया, उसे लिखने में इम्प्रूव किया. और जब लगभग 150 पोम्स का मेरे पास एक कलेक्शन हो गया, तो उन्हें लगा कि मे बी इसको एक बुक का फॉर्म शायद दिया जा सकता है. तो अमर सत्य प्रकाशन से एक बुक में लिख पाया 100 बाल कविताएं. वो आप मैं आपको दिखाता हूँ ये बुक. ये दिखाइए. बुक वैसे आपको इन्वर्टेड दिख रही होगी शायद. नहीं, सही दिख रही है मेरे अच्छा, सही को, दिख सही दिख रही रही है. आई डोंट नो व्यूअर्स को कैसी दिख रही है. है. एनीवेज, मतलब ये बुक है, तो मैं ये बुक में लिख पाया. उसके बाद से थोड़ा और मोटिवेशन मिला, इसका कवरेज हुआ कि एक छोटे बच्चे ने कविताएं लिखी हैं. सो फ्रॉम दैट आई गॉट द मोटिवेशन, मोर मोटिवेशन, मोर इंस्पिरेशन. एंड फॉर ऑल दैट आई एम ऑल्सो थैंकफुल टू ऑल माई माई पेरेंट्स एंड ऑल द अदर पीपल हु सपोर्टेड मी, माई टीचर्स. That's nice. If I am not wrong, तुम्हारे आपकी कोई लिखी हुई पोम एनिमेटेड फिल्म भी बनी थी ना डिज्नी चैनल पे, यस एक्चुअली उसका दैट वाज, कैसे गया? हाउ डू यू फाइंड? या सॉरी. हाँ एक्चुअली दैट वाज अ कंपटीशन ऑर्गेनाइज्ड बाय डिज्नी चैनल. डिज्नी चैनल ने एक कंपटीशन किया था, डिज्नी कहानी मास्टर्स नाम से एक उन्होंने कंपटीशन किया था. उसमें उन्होंने ऑल ओवर इंडिया उन्होंने बच्चों से कहानियां मांगी थी. कहानियां उन्होंने मांगी थी और कहा था कि अगर उन्हें जो भी कहानी अच्छी लगेगी उसको एक एनिमेटेड फिल्म में वो कन्वर्ट करेंगे. सो दे रिसीव्ड अबाउट 15,000 एंट्रीज, एंड लकीली एंड विद एल्डर्स ब्लेसिंग्स एंड गॉड्स ब्लेसिंग्स माय स्टोरी वाज सिलेक्टेड. आई वाज वन ऑफ द 5 विनर्स. एंड वो कहानी टाइम व्हाट व्हाट आप कितने साल के थे उस टाइम पर जो आपकी स्टोरी वो मैं थी उस टाइम मैं उस एनिमेटेड टाइम स्टोरी? ग्यारह साल का था. इट वाज इन 2014. तो आपके स्कूल वाले तो बहुत खुश होंगे, आपके जो बैचमेट्स थे. या उन्होंने, वो काफी खुश थे. मैं उन्हें भी क्रेडिट देता हूँ, मुझे हमेशा सपोर्ट करते हैं. मुझे कॉन्ग्रेचुलेट किया था उन्होंने. दैट्स नाइस. अच्छा तो मुझे ये बताओ, हु इज योर फेवरेट ऑथर एंड व्हाई? व्हाई डू यू लाइक दैट ऑथर? या कोई दैट्स अ टफ एनिमेटेड? क्वेश्चन. बेसिक एक्चुअली दैट्स अ टफ क्वेश्चन, बिकॉज़ हम लिखते हैं तो बुक्स पढ़नी भी पड़ती हैं. मैं बुक्स पढ़ता हूँ. बचपन में कुछ अलग टाइप की बुक्स पढ़ता था, अब थोड़ा चेंज किया. पहले मैं पढ़ता था, अर्लियर माय फेवरेट ऑथर यूज्ड टू बी रॉल्ड डाल. इट सॉरी. यूज्ड टू बी रॉल्ड अर्लियर माय फेवरेट ऑथर यूज्ड टू बी रॉल्ड डाल. ओके. एंड आई आल्सो रेड रस्किन बॉन्ड. एंड जेफ किने वाज आल्सो वन ऑफ माय फेवरेट ऑथर्स, द ऑथर ऑफ द विम्पी किड सीरीज. आई रेड ऑलमोस्ट ऑल ऑफ देम. सो हाँ, तो इस तरह से मैं बुक्स पढ़ी हैं, ऐसे कई बुक्स पढ़ी हैं. तो इसमें से फेवरेट ना, तो मैं अपने पेरेंट्स की अपने फादर की बुक पढ़ी है. मैंने फादर की बुक पढ़ी है, दादाजी की भी पढ़ी है. वो हिंदी में लिखते हैं माइथोलॉजी, तो कभी कभी मन होता है तो वो भी पढ़ता हूँ. एंड एंड वन मोर थिंग, करेंटली आई एम इनटू साइंस फिक्शन. करेंटली आई एम ओह इनटू दैट्स साइंस ग्रेट. फिक्शन. नहीं,
सो एच जी वेल्स की जो बुक है टाइम मशीन, बहुत फेमस बुक है, वो मैंने पढ़ी है. एंड एज फॉर नाउ जो आप सामने क्वेश्चन, माय फेवरेट ऑथर दैट्स माइकल क्रिक्टन. दैट्स माइकल क्रिक्टन, उनकी जो बुक है जुरासिक पार्क एंड एंड्रोमेडा स्ट्रेन, वो उनकी बुक मुझे बहुत अच्छी लगी थी. सो ही इज माय फेवरेट ऑथर राइट नाउ. ओके सो टेल मी, although you have covered all the art forms till now, is there something new you would want to try? मतलब mostly तो सारी art forms try कर चुके हो आप. नहीं, ऐसा तो नहीं है कि सारी try कर चुका हूँ. लेकिन जैसे मैंने आपको अभी बताया ना कि music और writing मेरा passion है, मैं कुछ नया करने के लिए इन्हीं को मैं combine करने का सोचता हूँ. कि music और writing. Yeah, composing. Yeah. Composing, like I wish that I may write a song, गाना लिख भी सकता हूँ, उसका tune create करना और उसको खुद अपनी आवाज़ में गाना, to sing it in my own voice. That is one thing I would like to do. Okay, I hope you get successful with that. Thanks. Yeah. So, do you feel having affiliations with so many things make you swarmed up? Actually no. The affiliations with all these things, the extracurricular activities, these activities, actually, they're a source of entertainment for me. जब हम कोई काम एक्सटर्नल प्रेशर में करते हैं, मैं मानता हूँ, तभी वो आपको आपको ओवरबर्डन कर सकता है, आपको ओवरलोड कर सकता है. जब तक कोई चीज आप अपने अंदर की प्रेरणा से करते हैं, इंटरनल इंस्पिरेशन, आई बिलीव आर्ट इज इंटरनल इंस्पिरेशन. सो आप अगर एंजॉय करोगे तो वो कर सकते हैं, आप उसको, आपको लगेगा नहीं कि वो बर्डन है. हाँ बिल्कुल, बर्डन. जैसे हम पढ़ाई करते हैं, पढ़ाई में ऑब्वियसली अभी राइट नाउ इन क्लास 12th, तो पढ़ाई का तो प्रेशर होता है हर, और ये भी हम जानते हैं कि कोई भी फील्ड आप चुनते हैं तो बिना पढ़ाई के लाइफ नहीं है. लेकिन व्हाट्स योर करंट फील्ड राइट नाउ इन स्कूल? नॉन मेडिकल स्ट्रीम. ओके, सो ऐसे आई वांट टू डू, करेंटली तो अभी पढ़ाई पे ही फोकस है. But if you're asking about the goal yeah, of like life, after so after school, what are you gonna do? College, obviously, right? So what are you planning? Yeah, yeah. To do? So अभी engineering college कोई अच्छा मिल जाए कोशिश करेंगे. But अगर आप कोई dream goal अगर आप जानना चाहते हैं तो I would like to go to Indian Forest Service, IFS. Okay. Do something about to conserve nature, to conserve environment. Yeah, that I would do. And that's along with that, along with that, I think I would never quit my these passions for my passion for sports and writing and singing. अगर आपको IFS में जाने तो आप engineering college क्यों ढूंढ रहे हो school के बाद? नहीं नहीं, actually that's because IFS के लिए science background ही चाहिए, वो requirement है उसकी. साइंस बैकग्राउंड स्कूल में चाहिए ना, तो वो थोड़ी ना कि कॉलेज में भी साइंस बैकग्राउंड ही चाहिए. कॉलेज में भी चाहिए. रियली? दैट सॉरी, आई वाज नॉट अवेयर अबाउट दैट. दैट्स अ थैंक यू फॉर द इंफॉर्मेशन. या सो यू वर सेइंग समथिंग एफिलिएशंस रिलेटेड, जिसमें मैंने इंटरप्ट कर दिया था, सॉरी अबाउट दैट. नहीं नहीं, तो मैं तो बस ये कह रहा था कि आर्ट फॉर मी, आर्ट इज एन इंटरनल इंस्पिरेशन. वो मुझे कोई करने के लिए कहता नहीं है, मेरा खुद करने का मन करता है. इनफैक्ट वो प्रेशर बनाते नहीं है, वो जो पढ़ाई की वजह से जो प्रेशर बनता है उसको मुझे रिलीज करने में वो हेल्प करता है. सो नो, इट डजंट स्लैप मी अप, इट इनफैक्ट इट हेल्प्स मी आउट. दैट्स हाउ यू डिस्ट्रैक्ट योर माइंड फ्रॉम स्टडीज एंड फ्रॉम स्ट्रेस, राइट? या श्योर. या दैट्स अमेजिंग. Also, मैंने ये भी सुना कि आपका YouTube चैनल है. जी. So what's it about? How many followers do you have? And YouTube चैनल क्या है? क्या मतलब क्या तुम्हारा था कि YouTube चैनल बनाने आओ? Quarantine से. बात शुरू की थी ना, quarantine से.
बिल्कुल बिल्कुल, क्वारंटाइन से बात शुरू की थी। ये चैनल भी बहुत नया है, अभी 2-3 महीने पहले ये चैनल बना है, वो भी उसी का पार्ट है कि लिखते हैं, पढ़ाई तो करनी है ही, लेकिन साथ में कुछ चूंकि गाना अच्छा लगता है तो एक चैनल बनाया और बीच बीच में उस पर गाने पोस्ट कर देते हैं तो अच्छा रहता आप अभी लाइव पे छोटा सा गाना गा के सुना सकते हो व्यूअर्स को, या कुछ कुछ है। हाँ डेमो या ऐसा बिल्कुल, कुछ, इफ यू आर कंफर्टेबल? या आई एम टोटली कंफर्टेबल। आप कुछ बताइए, आप क्या सुनना चाहेंगे, कोई लाइव व्यूअर्स फिल्मी ये पूछो सॉन्ग उनको क्या सुनना है बताइए, आप क्या सुनना चाहेंगे। यार, जो भी आप कंफर्टेबल हो वो गा के एक बार सुना दो, बिकॉज़ आई डोंट हैव मच नॉलेज इन म्यूजिक इंडस्ट्री। ओके ओके, एक्चुअली माय माय फेवरेट सिंगर इज सोनू निगम जी, इज सोनू निगम। सो मैं आपको उन्हीं का एक गाना थोड़ा सा सुनाता हूँ, ओके श्योर। ठीक है। तो सुनिए। डोर से टूटी पतंग जैसी थी ये जिंदगानी मेरी, आज हो कल हो मेरा ना हो, हर दिन की कहानी मेरी, एक बंधन नया पीछे से अब मुझको बुलाए, आने वाले कल की क्यों फिकर मुझको सता जाए, एक ऐसी चुभन इस लम्हे में है, ये लम्हा कहाँ था मेरा, अब है सामने, इसे छू लूं जरा, मर जाऊं या जी लूं जरा, खुशियां चूम लूं या रो लूं जरा, मर जाऊं या जी लूं जरा, ओ अभी मुझ में कहीं बाकी थोड़ी सी है जिंदगी। दैट्स ऑल, थैंक यू सो मच, इट वॉज लवली, यू थैंक यू। हैव ग्रेट वॉइस। या सो टेल मी अबाउट योर अचीवमेंट्स, विच वन इज द क्लोजेस्ट टू यू, बिकॉज यू हैव अ लॉट ऑफ अचीवमेंट्स। क्लोजेस्ट वन, एज यू नो, क्लोजेस्ट अचीवमेंट आई बिलीव इज 100% मार्क्स इन मैथ्स एंड साइंस इन क्लास 10 बोर्ड एग्जाम्स। एक्चुअली आई वुड लाइक टू गिव, देर आर लॉट्स ऑफ पीपल आई वुड लाइक टू गिव क्रेडिट टू, ये जो यस मार्क्स आ पाए हैं। मैम देखिए, पढ़ाई तो सब करते हैं क्लास 10th में, ऐसे फर्स्ट टाइम बोर्ड होता है, बट मैं मानता हूँ कि मैंने मेहनत की थी, डेडिकेशन के साथ पढ़ाई की थी, बट राइट नाउ आई एम इन द फाइनल ईयर ऑफ क्लास 12। नर्सरी से लेकर स्कूल में अब तक मुझे जितने टीचर्स मिले हैं सबने मुझे बहुत सपोर्ट किया है, मेरे को हमेशा मोटिवेट किया, हेल्प किया है, उन सब का मैं आभारी हूँ, आई एम ग्रेटफुल टू देम। एंड अलॉन्ग विद दैट देर इज आई वुड स्पेशली लाइक टू थैंक माई ट्यूशन टीचर मिस्टर सुनील राय। मिस्टर सुनील राय, इन्होंने मुझे क्लास 10th में मैथ्स और साइंस पढ़ाया था, ही वर्क विद मी वेरी हार्ड इन क्लास 10, और मेरे साथ उन्होंने पूरा साल रहा, उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया। एंड अलोंग विद हिम आई वुड लाइक टू गिव द क्रेडिट्स टू माय पेरेंट्स एंड गॉड ऑफ कोर्स। इन सब के बिना मैं मानता हूँ सुनील जो कंबाइंड 100 मार्क्स आए थे वो गॉड की वजह से आए थे। नहीं, गॉड मतलब ऑब्वियसली मैंने आपको बताया ना, इतने सारे लोग हैं जिनको मैं क्रेडिट देना चाहता हूँ, इन सब के कंबाइंड एफर्ट्स से मानता हूँ, सबका बराबर इसमें योगदान है। अगर कोई अच्छा, तो इसमें कोई गॉड का नहीं, योगदान क्या था? सारी मेहनत आपकी थी, आपके टीचर्स की थी, आपके पेरेंट्स के सपोर्ट की थी? सी दैट्स अ मैटर ऑफ बिलीफ, मैं गॉड को मानता हूँ, और मैं मानता हूँ कि जब भी हम आप कितनी मेहनत कर लीजिए और लेकिन एक जो लास्ट थोड़ा सा बैरियर रह जाता है फाइनल सक्सेस में, वो गॉड पूरा करते हैं। आपके पास इतने सारे अचीवमेंट्स हैं, आपको इतने अवार्ड्स मिले हुए हैं हर फील्ड में, तो आपका सबसे क्लोजेस्ट स्कूल के मार्क्स ही क्यों थे? मार्क्स तो मैटर भी नहीं करते इतने।
मार्क्स मैटर तो नहीं करते, लेकिन स्टिल आपने क्लोजेस्ट पूछा इसलिए मैंने बताया ऐसा। सो दैट्स द क्लोजेस्ट टू यू कि आपके 100 मार्क्स आए थे, आप वो आपसे सबसे ज्यादा खुश उसी में हुए थे, दैट अचीवमेंट इज द जी क्लोजेस्ट। एक्चुअली बिकॉज ये एक अच्छा काम, मतलब दैट्स अ पर्सनल व्यू ना, मेरे को इसमें बहुत अच्छा लगा। और जो बाकी अवार्ड्स मिले तो उसमें बिल्कुल खुशी नहीं हुई। नहीं बिल्कुल खुशी हुई, आपने पूछा क्लोजेस्ट इसलिए मैंने आपको कहा, मुझे बहुत खुशी हुई थी। अच्छा, सो माय लास्ट क्वेश्चन इज, डू यू फील एज इज अ डिसाइडिंग फैक्टर व्हेन इट कम्स टू अचीविंग समथिंग, और यू डिसएग्री विद दैट? से आपने सुना होगा एज इज जस्ट अ नंबर, एज इज जस्ट अ नंबर। वैसे पूरी तरह तो मैं आपकी बात से इससे एग्री नहीं करता, पार्शियली एग्री करता हूँ कि एज ऐसे मैटर करती है कि कोई भी चीज अचीव करने के लिए एक सर्टेन मेच्योरिटी लेवल चाहिए होता है ना, वो ऐसा किसने बोला कि आपको मेच्योरिटी लेवल चाहिए? 5 ईयर्स के मैंने बच्चे भी कितना कुछ अचीव कर लेते हैं आराम से। कर लेते हैं, अचीव कर लेते हैं, लेकिन स्टिल एक मेंटल ग्रोथ आप कह सकते हैं, कुछ चीजें होती हैं जो आदमी बड़ा होके ही कर सकता है, वैसा मैं मानता हूँ। जैसे कि लेकिन हाँ मोस्टली मोस्टली मैं ज्यादातर मेरा व्यू ये है कि एज इज एक्चुअली नॉट अ डिसाइडिंग फैक्टर, छोटे बच्चे भी बहुत कुछ अचीव कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि आपकी एज बड़ी होनी चाहिए। और जो बहुत इनफैक्ट जो ओल्ड पीपल हो जाते हैं, जो लोग बूढ़े हो जाते हैं, वो भी कई बार नए नए काम शुरू करते हैं और उसको सक्सेसफुली पूरा करते हैं, उसमें एक्सेल करते हैं। सो एज इज नॉट मच ऑफ अ डिसाइडिंग फैक्टर इन बीइंग सक्सेसफुल इन लाइफ, बट हाँ जो मैंने आपको एक मेच्योरिटी लेवल वाली बात कही उससे मैं उसको मैं मानता हूँ। अच्छा, आई डोंट टोटली अग्री विद यू, बट इट्स ओके, दैट्स योर ओपिनियन एंड आई एम ग्लैड दैट यू आर एबल टू पुट योर ओपिनियन। तो सो दैट वाज माय लास्ट क्वेश्चन, ओके एंड ओके इट वाज लवली टॉकिंग टू यू। आई होप यू गेट टू कंपोज योर म्यूजिक एंड लाइक राइट मोर म्यूजिक। आई होप यू गेट अ लॉट ऑफ फॉलोअर्स ऑन यूट्यूब एंड यू या या आई हैव अ लाइक गो चैनल, टू गो फॉर आईएफएस। या या दैट चैनल इज नेम्ड टू ऑल माय व्यूअर्स, दैट चैनल इज नेम्ड अत्री गर्ग, एंड आई ट्राई टू सिंग माय बेस्ट। आई रिक्वेस्ट ऑल माय व्यूअर्स टू लाइक एंड शेयर माय वीडियोस एंड सब्सक्राइब माय चैनल। I hope they will do that, and thank you so much for coming today, and thank you so much for giving us your time. It was lovely talking to you, and I'm sure ओके everybody enjoyed the conversation. थैंक्स अ लॉट, थैंक्स अ लॉट। Is there anything else सो you इन want द to say? Yeah. या सो नहीं मतलब नॉट एनीथिंग एज सच, आई वुड जस्ट लाइक टू थैंक यू ऑल, आई वुड लाइक टू थैंक यू मिस्टर मिस्टर ईशान हर्ष एंड द एंटायर टीम ऑफ सिंपली जयपुर एंड ऑल द पीपल हु हैव बीन वॉचिंग मी, जिन्होंने मुझे अभी सुना है, पेशेंटली उन्होंने मुझे सुना है। और ये मेरा फर्स्ट ऐसे लाइव सेशन है, टॉक सेशन है, तो मेरे से जो कुछ गलतियां हुई हो मुझे मैं क्षमा चाहता हूँ उसके लिए। प्लीज फॉरगिव मी फॉर ऑल माय मिस्टेक्स एंड थैंक्स अ लॉट, थैंक यू ऑल, थैंक यू सो मच, बाय बाय, हैव अ ग्रेट डे। बाय, थैंक यू।